हाँ, बनाओ चोरी चोरी मेरे वीडियोस। सोशल मीडिया पे डालो, कर दो मुझे वायरल। एक दिन फेमस हो गया ना मैं, खूब पैसा कमाऊंगा, फिर चार गाड़ियां लूंगा, चार बीवियां अलग अलग घर में रखूंगा। जो मुझे छोड़ के गई है ना मेरी गर्लफ्रेंड्स, वो देखेंगी, वो बर्तन ही मांजते रह जाएंगी घर में बैठी।